हेलो। हाँ, मैं जानता हूँ आप क्या सोच रहे हैं। मुझे खुद के नाम की फिल्म बनाने के लिए किसके तलवे चाटने पड़े। उस आदमी का नाम नहीं बता सकता, पर नाम मेल खाता है वुल्वरीन से। एक और बात, उसे कोई नहीं डरा सकता किसी मंजर से, क्योंकि वो पिछवाड़ा भी खुजाता है खंजर से। कौन सी चक्की को आटा खाते हो? गौर से देखिए इस मासूम चेहरे को। बाप कसम, सेल्फी लेने के लिए कितना अच्छा पोज है ना। तुमने नाश्ता किया कि नहीं? नाश्ता दिन की सबसे जरूरी खुराक होता है।